मनासा में ये बारिश हो रही है। मंडी में किसानों का माल बिक रहा, किसान परेशान, और ये छपरे में व्यापारियों का माल पड़ा है। ये किसान हाथों हाथ अपना माल भरते हुए, ये पानी शुरू हो गया है, ये हाथों हाथ भर रहे हैं। और मंडी में ये छपरे में व्यापारियों का माल पड़ा है।